गाइस देख सकते हो यहाँ पे है मेरा फ्रिज। मैंने जैसे फ्रिज को ऑन किया यहाँ पे लाइट ऑन हो गया। अब रुक जाओ, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, एक सेकंड रुको। देख सकते हो उधर हूँ मैंने जैसे ही फ्रिज खोला लाइट ऑन। अगर आपको कोई प्रूफ चाहिए तो मैं अभी दिखा सकता हूँ। यहाँ पे कोई नहीं है, ये देख सकते हो। जस्ट लाइक मैंने इधर बंद किया फ्रिज, बल्ब ऑफ। ये देखो जस्ट लाइक, ये देखो फ्रिज लाइट ऑफ। अगर आपको लग रहा है कि ये मैंने बगल से किसी को रखा है स्विच ऑन करने के लिए, तो यहाँ पे इसका स्विच, इसको मैंने ऑफ कर दिया। ऑन करूँगा नहीं जलेगा, ऑफ कर दिया। अब मैं आप लोगों को जला के दिखाता हूँ। मेरा फ्रिज ऑन होने पे ये नहीं जलेगा, ये देखो नहीं जला। और वापस से मैं इसको अगर यहाँ से ऑन कर दिया, स्विच ऑन कर दिया, और देन यहाँ से मैं ये किया ऑन ऑफ।